Hey there guys, welcome to my channel। आज की वीडियो में मैं दिखाने वाली हूँ कि कैसे आप iCloud लॉक को बाईपास कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको आपकी कंट्री सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर मैं इंडिया सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो ये थोड़ी टाइम लेगा लैंग्वेज सिलेक्ट होने में। तो ये हो गया, तो आपको सिर्फ नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। देन आपको आपकी वाईफाई से कनेक्ट करना होगा। यहाँ पर मैं वाईफाई से कनेक्ट कर रहा हूँ। वाईफाई कनेक्ट होने के बाद आपको सिर्फ होम बटन पर एक क्लिक करना होगा। देन आपको मोर वाईफाई सेटिंग्स पर क्लिक करना होगा। देन आपको वाईफाई नेटवर्क को फॉरगेट देना होगा। देन डीएनएस पर आपको 104.155.220.58 लिखना होगा। ये सिर्फ एशिया के लिए। देन बैक में जाना होगा। देन आपको फिर से आपकी वाईफाई की पासवर्ड देना होगा। देखिए, आपको सिर्फ ज्वाइन में क्लिक करना होगा। देन फिर से बैक में जाना होगा। ये रहा iCloud DNS बाईपास की पेज आ गया। देन आपको स्क्रॉल डाउन करके मेन्यू पर क्लिक करना होगा। देन आपको स्क्रॉल डाउन करके एप्लीकेशंस पर जाना होगा। देन आपको सिर्फ iHacks DNS पर क्लिक करना होगा। ये रहा हमारा फ़ोन, DNS बाईपास हो गया। सो अगर आपको इस तरह की वीडियो की ज़रूरत है और आपको इस तरह की वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो लेके आती रहती हूँ। So thanks for watching. Alright, it's been now.